हेलो एवरीवन, वेलकम टू नैनी ट्रेल्स। और अभी कुछ ही टाइम पहले मुझे नया शौक चढ़ा मोटो व्लॉगिंग करने का। उसके लिए मैंने देखा कि सबसे बेस्ट माउंट जो होता है वो है आपका चिन माउंट। सो आई नीडेड अ फुल फेस हेलमेट, तो मैंने ख़रीदी स्टीलबर्ड की SBA 1। इसके चिन स्कर्ट पे काफ़ी ज़्यादा जगह है और आई थॉट कि मैं आराम से इसमें अपना चिन माउंट GoPro के लिए माउंट कर लूँगा। तो मैं आज आपको दिखाऊंगा कि स्टीलबर्ड SBA 1 में GoPro का चिन माउंट कैसे माउंट किया जाएगा। तो ये है मेरा GoPro का कर्व चिन माउंट, एंड टू माउंट इट ऑन दिस हेलमेट ऑन दिस साइड, मैं इसको चिन में इस तरह से लगाऊंगा, ऐसे। बट अगर हम इसको साइड से देखें तो इसमें थोड़ा सा गैप रह जाता है, तो हम 3M के टेप्स लेके इस गैप को फिल करने की कोशिश करेंगे एंड होपफुली वी विल सक्सीड। तो ये है हमारा कर्व माउंट। इसको पहले हम यहाँ से पील ऑफ कर लेंगे। सेकेंड थिंग, ये है मेरा 3M का टेप जो मैं इसमें बाय लेयर्स लगाऊंगा। तो मैंने इस टेप की ऐसी 2 स्ट्रिप्स बना लिए हैं, एंड these strips I'll be sticking on to my GoPro mount like this on the corners। देखते हैं कि ये कैसा रहता है। इस तरह से ये लगा दिया है। अब देखें कि क्या ये सरफेस एरिया में ढंग से बैठेगा। लगता तो है कि बैठ जाएगा। अब हम टेप को इस तरह से पील ऑफ कर लेते हैं। So the helmet looks like this after putting the curved mount at the chin and the J mount which is mounted correctly। इसमें हमने GoPro जो है अपसाइड डाउन लगाया है। So GoPro इसमें थोड़ा सा अपवर्ड्स फेस करता है, जस्ट बिकॉज जब आप हेलमेट पहन के मोटरसाइकिल में बैठेंगे देन it's going to point straight, so आपका एंगल सही होगा for the recording। So this is how you mount a chin mount on a helmet। This is the SBA 1 by Steelbird and I've got the GoPro Hero 5 Black mounted on it। अभी इस हेलमेट में मैंने एक लैनियार्ड भी अटैच किया है along with the GoPro, just in case if curved mount it breaks or something happens, then at least when the GoPro will not fall to the ground। So I hope you like it और ये system आपको पसंद आया होगा। Now let's watch some footage that has been recorded with this setup। मॉर्निंग वॉक पे निकले हुए लोग। I hope this video will be helpful to most of you who are looking to motovlog and basically record videos while riding your bike with a GoPro or any action cam। Thanks for watching my video। I hope you liked it and got to learn something from it। Don't forget to subscribe to the channel and hit that like button, and also press the bell icon to receive more amazing videos from us।